अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। ये आप इंजॉय करें कश्मीर ब्यूटी। ओरिजिनल ब्यूटी। और आप लोगों ने बताना है कि हमारा कश्मीर कैसा है। आज थोड़ा थोड़ा मौसम साफ हो रहा है। एक शहर सा चक्कर लेता है इंसान को इधर, बिल्कुल शोर शराबे से पाक। एक पुरसकून पुरसकून जगह। तो आप लोग भी आइए कश्मीर। उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा यहाँ आके। प्योर प्योर ब्यूटी। दुनिया के शोर शराबे से, टेंशन से ये एक गोशाए अफियत। देख लें जैसे इंसान जन्नत में रहता है। यहाँ ना कोई शोर शराबा है, ना और कोई तक परेशानी होती है इधर। ये देखिए, ये बैक साइड जिधर बर्फ भी होती है। और देखिए, ये हमारा इलाका है, गढ़ी दुपट्टा। वो सिटी है गढ़ी दुपट्टा और हम विलेज में रहते हैं यहाँ। वो सामने जो है ना, वो उधर गढ़ी दुपट्टा है। तो उम्मीद है आप लोग जो है ना वो एंजॉय करेंगे।